नमस्ते दोस्तों, आज हम देखेंगे ओला S1 Pro 2022 मॉडल का पीछे का ब्रेक चेंज जो अक्सर प्रॉब्लम देता है सर्विस सेंटर में कि स्टॉक नहीं है या सर्विस हमें मिलती नहीं है। तो आज मैंने कुछ दिनों पहले ऑनलाइन ऑर्डर किया था जो ओला की ब्रेक पैड्स है जो आज आए हैं। कुछ इस प्रकार के ये आपको ऑनलाइन अमेज़ॉन पे मिल सकते हैं। तो आज हम देखेंगे कि इनको कैसे फिट करें ओला में। तो आप देख सकते हैं कि ये मोस्टली एकदम कम स्पेसिंग हो गई है, जिससे हमें पता चलता है कि ब्रेक पैड पूरे रब आउट हो चुके हैं। इसलिए हम इसकी जगह न्यू ब्रेक पैड्स अभी हम अटैच कर सकते हैं। तो अभी ये ब्रेक कैलिपर को हम पीछे से ऐसे खींचेंगे। आप देख सकते हैं जो ब्रेक पैड्स है पूरे घिस गए हैं, जिससे पीछे चलाते वक्त आवाज़ हो सकती है। और ये नए ब्रेक पैड्स आप देख सकते हैं, रेफरेंस नए और ये पुराने में। तो अभी हम वापस इन दोनों को रिप्लेस करेंगे। और जो ये आप निकला है उसको हम वापस अटैच करेंगे। तो ये लग जाने के बाद आप वापस इसके अंदर के स्क्रू लगा सकते हैं। इसमें कोई पीछे के ब्रेक्स के स्क्रू या कोई ब्रेक वायर अलग करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इसको निकालना है और रिप्लेस करना है। जैसा आप देख सकते हैं ये अभी फुल्ली फंक्शनल हो चुके हैं। और अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे और बड़ा गैप हो गया है, जिससे आपको पता चलता है कि आपके ब्रेक पैड्स घिस गए हैं या बदलने की ज़रूरत है। तो अभी हम वापस इस टायर को वापस लगा देंगे। तो जैसे आप देख सकते हैं कि अब हमने घर बैठे ही ओला का पीछे का ब्रेक पैड्स घर पे ही चेंज करे विदाउट शोरूम या कहाँ पे भी बाहर जाके। अगर आप शोरूम या सर्विस सेंटर में जाएंगे, पर फ़िलहाल तो कोई भी यहाँ पे सर्विस सेंटर अवेलेबल है नहीं, तो इसलिए तो कुछ लोग गैराज पे जाके ही बदल लेते हैं और कभी कभी कोई दूसरा अलग ब्रेक पैड लगा लेते हैं, जिससे गाड़ी के पीछे के ब्रेक्स को बहुत इफ़ेक्ट पड़ता है। तो मैं यही कहूँ कि इसके ओरिजिनल ब्रेक पैड्स लीजिए जो इसको प्रॉपर ऐसे
फिट हो जाए और जो प्रॉपर यूज़ हो, ना कि कोई अलग कंपनी का ब्रेक पैड यूज़ करें। जैसे आप देख सकते हैं ये निफ्ट कंपनी का है, जो मैंने पहले भी मंगाया था। आप देख सकते हैं जो ये पूरा घिस गया है, इसलिए बदलना ज़रूरी था। तो आप ये घर बैठे ही कर सकते हैं। आपके कम से कम 1000 से 1200 रुपये बच जाएंगे सिर्फ ब्रेक पैड चेंज करने के लिए ये चार्ज करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।